वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। सतनाम श्री वाहिगुरु साहिब जीओ। तनासरी महला पांचवा, घर छेवा अष्टपदी, एक ओंकार सतगुर प्रसाद। जो जो जूनी आयो, तेह तेह उर जायो, मानस जन्म संजोग पाया। ताकि है ओट साध राखो, देकर हाथ कर कृपा मेल हो हर राया। अनिक जन्म प्रमथित नहीं पाई, करो सेवा गुर लागो, चरण गोविंद जी का मार्ग देहो जी बताई। रहाओ अनिक उपाव करो माया को, बचित तरो मेरी मेरी करत सद ही बिहावे। कोई ऐसो रे भेटे संत, मेरी लाहे सगल चिंत, ठाकुर स्यो मेरा रंग लावे। पढ़े रे सगल बेद, नह चूके मन भेद, एक खिन्ना तीर है मेरे घर के पंचा। कोई ऐसो रे भगत जो माया ते रहत, एक अमृत नाम मेरे हृदय सिंचा। जे तेरे तीर्थ नाए, अहं बुद्ध मैल लाए, घर को ठाकुर एक तिल ना माने। कद पावो साध संग, हर हर सदा आनंद, ज्ञान अंजन मेरा मन इस नाने। सगल अश्रम किए मनुआ, नह पति ने विवेक हीन देही तोए। कोई पाइये रे पुरख विधाता, पार ब्रह्म कै रंग राता, मेरे मन की दुर्मत मल खोए। कर्म धर्म जुगता, निमख न हेत करता, गर्भ गर्भ पड़े कही ना लेखै। जिस भेटिए सफल मूरत, करे सदा कीरत, गुर प्रसाद को नेत्र हो पेखै। मन हट जो कमावे, तिल ना लेखै पावे, बगल ज्यो ध्यान लावे, माया रे तारी। कोई ऐसो रे सुख है दाई, प्रभ की कथा सुनाई, तिस भेटे गत होए हमारी। सुप्रसन्न गोपाल राय, काटे रे बंधन माए, गुर के शब्द मेरा मन राता। सदा सदा आनंद भेट्यो, निरपै गोविंद सुख नानक लादे, हर चरण पराता। सफल सफल पई सफल यात्रा, आवण जान रहे मिले सादा। रहाओ दूजा, वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। हे गुरु, जेड़ा जेड़ा जीव जिस किसे जून विच आया है, ओ उस जून विच ही माया दे मोह विच फस रहा है। मनुखा जन्म किसे ने किस्मत नाल प्राप्त किया है। हे गुरु, मैं ता तेरा आसरा तक्या है, अपने हाथ दे के मैनू माया दे मोह तो बचा लो। मेहर करके मैनू प्रभु पातशाह नाल मिला दिओ। हे सतगुरु, अनेकां जूना विच भटक भटक के जूना तो बचन दा होर कोई टिकाओ नहीं लब्बा। हुण मैं तेरी चरनी आ पिया हाँ, मैं तेरी ही सेवा करदा हाँ, मैनू परमात्मा दे मिलाप दा रस्ता दस दिओ। हे भाई, मैं नित माया दी खातर ही अनेकां हिले करदा रहिंदा हाँ। मैं माया नूं ही उचेचे तौर ते अपने मन विच टिकाई रखदा हाँ। सदा मेरी माया करदिआं ही मेरी उम्र बीतदी जा रही है। हुण मेरा जी करदा है कि मैनू कोई अजिहा संत मिल पए, जिहड़ा मेरे अंदर माया वाली सोच दूर कर देवे ते परमात्मा नाल मेरा प्यार बना देवे। हे भाई, सारे वेद पढ़ वेखे हन, इन्हां दे पढ़न नाल परमात्मा नालों मन दी विथ नहीं मुकदी। वेद आदिकां दे पढ़न नाल ज्ञान इंद्रे एक छिन वास्ते भी शांत नहीं हुंदे। हे भाई, कोई अजिहा भगत मिल पए जिहड़ा आप माया तो निर्लेप होवे, उही भगत मेरे हिरदे विच आत्मक जीवन देण वाला नाम जल सिंज सकदा है। हे भाई,
जितने भी तीर्थ हन जी उन्हां उत्ते इशनान किया जाए, वह इशनान सगों मन नूं होमे दी मैल ला देंदे हन। इन्हां तीर्थ इशनाना नाल परमात्मा रता पर भी प्रसन्न नहीं हुंदा। मेरी तां इह तांग है कि मैं कदे साध संगत प्राप्त कर सकां। साध संगत दी बरकत नाल मन विच सदा आत्मक आनंद बनिया रहे ते मेरा मन ज्ञान दे सुरमे नाल अपने आप नूं पवित्र कर लवे। हे भाई, सारे ही आश्रमां दे धर्म कमाया भी मन नहीं पतीजदा। विचारहीन मनुख सिर्फ शरीर नूं ही साफ सुथरा करदे रहिंदे हन। हे भाई, मेरी इह लालसा है कि परमात्मा दे प्रेम रंग विच रंगिया होया परमात्मा दा रूप कोई महापुरख लभ पए ते ओह मेरे मन दी भैड़ी मत दी मैल दूर कर देवे। हे भाई, जिहड़ा मनुख तीर्थ इशनान आदिक मिथे हुए धार्मिक कर्मां विच ही रुझा रहिंदा है, रता भर भी परमात्मा नाल प्यार नहीं करदा, वह इन्हां कीते कर्मां दे आसरे मुड़ मुड़ अहंकार विच टिकिया रहिंदा है। इन्हां कीते धार्मिक कर्मां विच्चों कोई भी कर्म किसे काम नहीं आउंदा। हे भाई, जिस मनुख नूं गुरु मिल पैंदा है, जो सारियां मुरादां पूरियां करन वाला है अते जिस दी किरपा नाल मनुख सदा परमात्मा दी सिफ सलाह करदा है, उस गुरु दी किरपा नाल कोई भागां वाला मनुख परमात्मा नूं अपनी अखां नाल हर थां वसदा वेख लैंदा है। हे भाई, जिहड़ा मनुख मन दे हठ नाल तप आदिक घाल करदा है, परमात्मा उस दी इस मेहनत नूं रता भर भी प्रवान नहीं करता, क्योंकि हे भाई, ਉਹ ਮਨੁੱਖ ਤਾਂ ਬਗਲੇ ਵਾਂਗ ਹੀ ਸਮਾਧੀ ਲਾ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਆਪਣੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਉਹ ਮਾਇਆ ਦਾ ਮੋਹ ਹੀ ਟਿਕਾਈ ਰੱਖਦਾ ਹੈ। ਹੇ ਭਾਈ, ਜੇ ਕੋਈ ਅਜਿਹਾ ਆਤਮਕ ਆਨੰਦ ਦਾਤਾ ਮਿਲ ਪਏ ਜਿਹੜਾ ਸਾਨੂੰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਸਿਫ ਸਲਾਹ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣਾਏ ਤਾਂ ਉਸ ਨੂੰ ਮਿਲ ਕੇ ਸਾਡੀ ਆਤਮਕ ਅਵਸਥਾ ਉੱਚੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਹੇ ਭਾਈ, ਜਿਸ ਮਨੁੱਖ ਉੱਤੇ ਪ੍ਰਭੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦਇਆਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਉਸਦੇ ਮਾਇਆ ਦੇ ਬੰਧਨ ਕੱਟ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਮੇਰਾ ਮਨ ਵੀ ਗੁਰੂ ਦੇ ਸ਼ਬਦ ਵਿੱਚ ਹੀ ਮਗਨ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਨਾਲ ਜਿਸ ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ ਸਾਰੇ ਡਰਾਂ ਤੋਂ ਰਹਿਤ ਗੋਬਿੰਦ ਮਿਲ ਪੈਂਦਾ ਹੈ, ਉਸਦੇ ਅੰਦਰ ਸਦਾ ਆਨੰਦ ਬਣਿਆ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਲੀਨ ਰਹਿ ਕੇ ਉਹ ਮਨੁੱਖ ਸਾਰੇ ਸੁੱਖ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰ ਲੈਂਦਾ ਹੈ। ਮਨੁੱਖਾ ਜੀਵਨ ਵਾਲਾ ਸਫਲ ਸਫ਼ਰ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਮਿਲ ਕੇ ਜਨਮ ਮਰਨ ਦੇ ਗੇੜ ਮੁੱਕ ਜਾਂਦੇ ਹਨ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ।